ओवरऑल तो मैंने गाड़ी का डिजाइन आपको शेयर कर दिया। अभी थोड़ा लगे हाथ इस गाड़ी के इंजन स्पेक्स के बारे में जान लेते हैं। देखो भाई, इसमें अपने को 124 सीसी का 4 स्ट्रोक सिंगल सिलेंडर एयर कूल्ड फ्यूल इंजेक्शन इंजन मिल जाता है। अभी ये इंजन आपको 10.22 bhp का पावर निकाल के देता है और 10.6 Nm का टॉर्क निकाल के देता है। देखो गाड़ी का पावर और टॉर्क बहुत ही बढ़िया है भाई। 125 सेगमेंट में ये ऐसी गाड़ी है जो आपको बहुत ही मजा देने वाली, इनिशियल में भी, मिड में भी, टॉप एंड में थोड़ा सा ये पीछे हो जाती है भाई रेडर वगैरह से, क्योंकि थोड़ा सा पावर कम है ना। तो आप इसको 110 तक भगा सकते हो, ऐसा नहीं है कि भागती नहीं है, लेकिन इनिशियल में जो आपको इस गाड़ी से पंच मिलेगा ना, मतलब फील आ जाता है भाई। 10.6 Nm का टॉर्क यार, मतलब हाथ में जब इसका ये थ्रोटल रहता है ना तो फील आता है इसको भगाने में, तो ये चीज़ है।